ये छोटा सा आइलैंड इतना खतरनाक है कि पिछले 2 सालों में लगभग 600 लोगों की जान ले चुका है। ये एंटार्क्टिक पेनिनसुला में स्थित है। पेड़ पौधे ज्यादा घने होने के कारण यहाँ दिन में भी अंधेरा रहता है, जिसका फायदा उठाकर यहाँ के पॉइजनस एनिमल्स हर किसी को अपना शिकार बना लेते हैं। यहाँ हिरण भी 12 सींग नहीं बल्कि 24 सींग वाले हिरण पाए जाते हैं। इसके साथ ही वाटर के अंदर वॉल्केनो फटने की घटना यहाँ पर आम है और काफी लोग यहाँ अनेक डरावनी आवाज आने का दावा करते हैं, जिस वजह से यहाँ कोई भी नहीं आता। साल 2019 में यहाँ शूटिंग करने आए 17 लोग के एक ग्रुप में से 4 लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी थी और यही कारण है कि इसे डेंजर आइलैंड भी कहा जाता है। और ऐसे ही रहस्य जानने के लिए हमें फॉलो करें।